प्रणाम। स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पे। अमरूद की बात की जाए तो अमरूद भी खूब सारे लगे हुए हैं। ये देखना कितने अमरूद लगे हुए हैं और कुछ कुछ फूल हो रहे हैं, कुछ कुछ अमरूद बन रहे हैं। बहुत सारे अमरूद लगे हुए हैं, कब तक होंगे पता नहीं। दोस्तों सामने सौर ऊर्जा लाइट है और ये लाइट की ना बहुत ज़रूरत थी गांव-गांव में, और अब ये लाइटें लग गई हैं तो बहुत ही बढ़िया हो गया है। ये सामने चाची लोगों का घर है, शायद अभी घर पर नहीं है, घास लकड़ी लेने गए होंगे और ये उनका डॉगी है घर पे। दोस्तों मौसम की बात की जाए तो काले काले बादल लगे हुए हैं और कल से बारिश हो रही है। कल भी बारिश हुई थी खूब सारी और आज भी मौसम बना हुआ है बारिश का, क्योंकि शादियों का टाइम। और ये हमारा अमरूद का पेड़ है और ये अनार का पेड़ है। खूब सारे अनार लगे हुए हैं और ये अमरूद का पेड़। अमरूद के भी खूब सारे फूल आ रखे हैं, वो अभी फूल भी नहीं गोल गोल से बन रखे हैं, देख सकते हैं आप लोग। ये और ये अनार तो भाई क्या ही बोलना, क्या खूबसूरत अनार लगे हुए हैं। अभी हो रही है दोस्तों मेरी नहाने की तैयारी, और ये डिक्चा रखा है गर्म पानी के लिए। ये हमारा गीजर है, गांव का गीजर है ये, इसी में गर्म पानी होता है और ये हमेशा काला रहता है क्योंकि हमेशा चूल्हे में रहता है गांव में, क्योंकि बहुत ठंड होती है तो बर्तन वर्तन भी हम लोग गर्म पानी से ही धोते हैं। ये कड़ी पत्ता है, हमारे घर के सामने ही कड़ी पत्ता हुआ रहता है। ये है चीड़ के पेड़, और चीड़ के पेड़ों की आवाज सुन सकते हो आप लोग, कितनी भयानक आवाज आ रही है। देखो कैसे हिल रहे हैं पेड़, नज़ारे देखो यहाँ की। इतनी तेज हवा चल रही है ना, पत्ते उड़ रहे भाई साहब। चलो भाई घर तूफान आ गया। वाह ये देखो, मौसम एकदम घना घोर और बारिश आने वाली हो रखी है। एकदम जबरदस्त मौसम बन गया है दोस्तों, बिल्कुल अंधेरा हो गया है। तो दोस्तों मौसम की बात की जाए तो बहुत खतरनाक वाला मौसम बन गया है अभी के टाइम पर। और ऊपर की साइड से तो बहुत एकदम काले काले बादल आ रखे हैं भाई साहब, खतरनाक वाले बादल आ रखे, एकदम घनघोर अंधेरा हो गया है। बाप रे। अच्छा ये उन्हीं का नाच हुई दिखा है। अच्छा हाँ अच्छा अच्छा हाँ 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 अच्छा अच्छा, बस कुछ नहीं होनू भाजी, बड़ी अच्छी वो भी। हाँ रह जाला बड़ा होएगी। वो 10 चमचे अरे वो 8 चमचे का ना। हाँ मिल बाल घूमी कान छुमी तो मिल वाले रह लिया वही दा। हाँ ये देखो दोस्तों, भाई बाप क्या बारिश है ये। ओहो भाई साहब, अंधेरा भी हो रखा है बहुत ज्यादा। देखो सौरजा की लाइट जल रखी है तब दिखाई दे रहा है, नहीं तो 11 बजे रात हो गई भाई।
ये देखो बारिश के मुसलधारा लगे रे बरखा का। भाई कहीं कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, ऐसा मौसम बन गया है। ये भी इस लाइट की वजह से दिखाई दे रहा है ये सब। दोस्तों पूरा चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा छा गया और बहुत जबरदस्त वाली बारिश हो रही है। कहीं कुछ नहीं दिखाई दे रहा है। अब तो थोड़ा सा उजाला हो गया है क्योंकि सूरज की लाइट बंद हो गई है, नहीं तो भाई इतना अंधेरा हो गया था, इतना अंधेरा हो गया था क्या बोलूं भाई। बारिश निंदानी थी है, निंदानी च है, निंदानी च निंदानी थी। अरे है इन्हें देख, इन्हें देख। अरे भीग के कहाँ से आए तो? अरे भीग कहाँ गया बेचारो। आज के तूफान से ये पेड़ टूट गया और यहाँ से निकला, ये देखो पूरा यहाँ से टूट गया। इतना बड़ा पेड़ है आम का ये, और यहाँ से पूरा एक भोंकटा पूरा टूट गया। इस पे बहुत सारे आम आ रखे। इस बार इस पे इतने आम आए थे, इतने आम आए थे भाई। ये बहुत बड़ा है। यहाँ से पूरा ये देखो पूरा रास्ता बंद हो गया। अब भाई लोग उसको काट रहे हैं। ये मेरी थाली और खाना हो रहा है एकदम जबरदस्त स्वादिष्ट घी के साथ। मनी खान बड़ी के खाने को खानू हो राजमा चावल हैं धारा छेम छियो। अब आरो लोग गया यार ये लोग गया ये वीडियो नहीं बना दिनो ना लोग जानो सट ज्यादा खानो वाला तब लोग है खैर पापा खानों को है। एक पापा भी आ गए कोला खाल से खाना खा रहे हैं। हैं फर्स्ट क्लास हाँ ये सलाद रखा हमने है ना, चटनी एक घी का डिब्बा घी का डिब्बा। ये देखो अब माँ दे रही है हमको खाना सबको है ना। यहाँ पे नीचे हमारी छन्नी है, पर शुक्र करो कि छन्नी बच गई हमारी, नहीं तो आज छन्नी के चद्दर पे गिर जाता ये तो फिर नुकसान हो जाता बहुत। ये देखो ये कौन लगा है एक थमल में खंड भी लिया आंधी लकुड़ बढ़नी है का। आम देखना दोस्तों कितने सारे आम लगे थे इस पे भाई। ये देखो पूरा रास्ता ब्लॉक हो रखा है, यहाँ से पूरा रास्ता है ऊपर जाने को, रास्ता बंद। पर सही हुआ रास्ते में गिरा, नहीं तो हमारी छन्नी है यहाँ पे छन्नी टूट जाती भाई, इतना बड़ा पेड़ गिरता तो। ये टूट डालू दोस्तों, ये देखो इसके हम काटेंगे अब लकड़ी है ना। ये मती पर कदा आमया छी मन में नाम डायना डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे मुसाफिर मेरे उत्तराखंड में। बादलों की ओर के ओढ़नी वादियां गीत सुनाए। अभी सब के सब लग गए इस पेड़ को काटने पे। इसको काटेंगे हम, फिर रास्ता खाली करेंगे यहाँ से। और आम इस पर बहुत ज्यादा आ रखे हैं। डाली डाली फूलों की तुझको बुलाए रे
ये इतना बड़ा पेड़ गिरा आज की हवा से। और अगर शहरों में होता ना तो आम की लकड़ी बहुत काम आती है, जैसे हवन ववन होते हैं ना तो उसमें आम की लकड़ी से ही करते हैं हवन, जो भी है बहुत महंगी मिलती है। मेरे पहाड़ को ले रे किलो ले ठंडो पानी ठंडो पानी ठंडो पानी हाँ ले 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 आओ आ ये देखो डाली डाली फूलों चल मत जा, अरे मत जा, तुझको बुलाए रे भाग मुसाफिर गए। मेरे चल मत जाओ, चल मत जा, मत जा, मत जा, चल मत जा। मांग बोल दे एक जेल भर ना वेल बन जाए और जेल बुरा का होला ना गई है। नमस्ते ठीक चाहिए सुंदरी सुंदरी लड़की भी बनी है सुंदरी कैसे खा रही है। ले देख ये देख ये देख कदम पड़ी तू सातमा अच्छा अच्छा शर्माणु यार है ना तभी तीन है नहीं फर्क हूँ तो एक ध्यान काम पर ही लगे हुआ बकरा कुछ चरान बकरा भी चरन तू नहीं चरा दी अच्छा पड़ी कदम छई 10 अच्छा आता अब 11 में जेल है अच्छा अच्छा क्या लगी अच्छा शर्माणु यार है ना तभी तीन है नहीं फर्क हूँ तो एक ध्यान काम पर ही लगे हुआ बकरा कुछ चरान बकरा भी चरन तू नहीं चरा दी अच्छा पड़ी कदम छई 10 अच्छा आता अब 11 में जेल है अच्छा क्या लगी अच्छा कर दिया इन्होंने सारा खाली देखना पूरा खाली हो गया पेड़ काट काट के रख दिया यहाँ पे दे शर्मा ये हमारा हेमंत क्या नाम क्या है नाम कार्तिक कार्तिक अच्छा कार्तिक तू कदम पड़ी थी 10 का पेपर दिया अच्छा अच्छा बहुत बढ़िया